Amazing. I think actually when he messaged me, I was really excited because I'm now shifting to my new house. So I was like, I must come and see something. If I like, I would definitely want to have it. And art is like, you know, especially paintings and photographs. They say a lot, they speak a lot, and your choice speaks a lot. So I'm just going to see a few paintings and a few photographs, which are very beautifully framed here. So let's hope kuch pasand aaye. I mean, it depends. You cannot like a particular painting, but मुझे गणेश जी के या कृष्णा जी के paintings बहुत पसंद है. In terms of when I speak about spiritual paintings, having said that, then there are some photographs here. I think photographs which talk about time, which talk about the depth of time. I like those, and so I'm just going to look around and see what I can really look for and look forward to buy. See, I'm here to support him. I think it's a great initiative. Art is such a beautiful thing. Hamare ghar ko sundar banata hai, offices ko, just you know, adds a lot of value to your wall and to the place that they are hung in. So yes, I'm here to support them, and I'm sure a lot of people are going to love what they are showing. I think I guess I got those awards because of the fans only, because they voted. They've been liking me since the time I've started hosting. So best anchor ka, best actor ka award to mil chuka tha, best anchor ka nahi mila tha, but now I've got that, so it feels nice ki aapke jo shows hai, Kitchen Champion jo maine kiya aur Dance Diwane, wo logon ne kafi pasand kiye aur uske liye award bhi mila. And maine wo award sab nominees ke saath share bhi kiya, because I think just to stand on stage and deliver for 12 hours, 14 hours at a stretch with the same energy, and you're like the sutradhar, you know, standing there and taking care of the entire show. So it's not easy, and you have to not make it look difficult also. So I think it's a task, and touch wood, by God's grace and the confidence that my fans give me, everything works out well. थोड़ा बहुत अरे यार, सो मेनी फ्रेंड्स दे यार, रश्मि है, सिद्धार्थ है, आरती है, लॉट ऑफ पीपल आर देयर हु आई नो, एंड इट्स अ वेरी डरावना घर, में हमेशा कहता हूँ. वहाँ सिचुएशंस ही ऐसी होते हैं कि कुछ मुद्दे या सिचुएशंस ऐसे होते हैं जहाँ पर लड़ाई होनी ही होनी है. सिद्धार्थ डे है. अभी अब बताओ, किसी के मुंह पे मसाला लगाना है, किसी के मुंह पे आँखों में कुछ चला जाए, कुछ यू टेंड टू गेट एंग्री. सो आई एम नॉट गोइंग टू रियली पिक साइड्स, थोड़ा व्हेन इट कम्स टूवर्ड्स दी एंड, फिर आई कैन पिक साइड्स की देखूँ पूरा ग्राफ क्या रहा सीजन का, एंड देन यू कैन से ओके, आई वॉन्ट दिस वन टू विन, आई वॉन्ट दैट वन. बिग बॉस में जाने का नहीं, अभी तो मेरा मन बिल्कुल नहीं है. आई थिंक मैं जो चीज़ें अभी कर रहा हूँ, आई एम वेरी फोकस्ड ऑन दैट. आई एम नॉट इवन थिंकिंग ऑफ गोइंग टू बिग बॉस, और इट्स नॉट इवन ऑन माई माइंड. थैंक्स. मैं इसलिए ऐसे टाइप के फंक्शंस में आना ही पसंद करता हूँ, रादर देन गोइंग टू अवार्ड फंक्शंस एंड और यू नो हाउस पार्टीज. ज़्यादा मैं ये प्रेफर करता हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे मज़ा आता है ऐसे चीज़ें देखने में. ब्यूटीफुल पेंटिंग्स पीपल हैव डन हियर, एंड इतना वास्ट क्रिएटिविटी है, ऐसे जो दिमाग है वो एकदम ऐसे काम करना बंद करता है कि इतनी ब्यूटीफुल पेंटिंग्स को कैसे बना सकता है. मतलब मैं कुछ करने भी बैठूँ तो मैं स्क्रिबल ही कर लेता हूँ बस, और कुछ नहीं कर पाता मैं. सो या इट्स अ ब्लेसिंग टू हैव यू नो सच काइंड ऑफ नॉलेज टू पेंट सो ब्यूटीफुली.
मैं एक्चुअली सबको वो बोल चुका हूँ वो वाली पेंटिंग. उसके अलावा मुझे ये वाली पेंटिंग बहुत पेंटिंग फोटोग्राफ बट या आई लव्ड इट. मुझे ह्यूमन फेसेस मुझे बहुत अच्छे लगते हैं. मुझे वो जीसस की पेंटिंग भी बहुत अच्छी लगी पीछे. इट्स जस्ट काइंड इट हैज़ अ ओल्ड फील टू इट. सो या वो तो मैं फिर वही चूज़ करूँगा. मेरे घर के लिए एप्ट है वो. और यहाँ पे सबसे अच्छी बात ये है कि जो पेंटिंग्स है वो अफोर्डेबल हैं. मोस्टली जो पेंटिंग्स होती है वो मतलब ऑलमोस्ट टचिंग टू क्रोर्स होती हैं और क्रोर्स के ऊपर होती हैं. बट यहाँ पे क्वाइट रीजनेबल हैं और आप सोच भी सकते हैं उसे ख़रीदने का अगर आपको रियली आपको घर सजाना है. अच्छा है ना. अभी साउथ बॉम्बे वालों को यहाँ पे तक यहाँ तक आना पड़ेगा देखने के लिए क्योंकि ये भी एक इम्प्रेसिव आर्ट गैलरी है. और आई डोंट थिंक इसे ना देखे बगैर आपका जो सर्च है आर्ट का ख़त्म हो सकता है. देर आर फ्यू प्रोजेक्ट्स इन द पाइपलाइन बट मैंने अभी किसी को हाँ नहीं कहा है. और बहुत सारी चीज़ें होती हैं एक बार फाइनल होने से पहले जो मटेरियलाइज होनी चाहिए वो एक बार हो जाए तो फिर समथिंग विल गो अहेड. बट एज ऑफ नाउ स्टिल इन द पाइपलाइन. थैंक यू वेरी मच. Absolutely, I'm very very happy because यही painting देख लीजिए. It depicts so many gods and goddess और कहते हैं कि 33 करोड़ देवी देवता होते हैं हमारे Indian tradition में. और I think ये वैसा ही कुछ है और बहुत ही खूबसूरत painting है. इसमें शिवा भी हैं और बहुत कुछ है. Why not? Of course. So you know, एंड सबसे बड़ी बात है आर्टिस्ट भी यहाँ पर हैं जो कि अपनी पेंटिंग्स के यू नो लिए यहाँ आए हैं. इतनी खूबसूरत चीज़ है कि वो हर आर्टिस्ट एक अलग एक्सप्रेशन के साथ होता है. So he is the man right here behind this. Hi. Hello. Uncle, nice to meet you. So, do you want to tell us something about the painting? ये नंदी फूल है. इसमें नंदी और शिव का जो रिलेशन तो मैंने उसके अंदर दिखाया जैसे शिवा का मैरिज अंदर से ऑल डांसिंग और हैप्पी मूड में है. तो एक अपनी पर्टिकुलर एक स्टाइल बना रहा हूँ. नंदी जो
जो है नंदी माता हम सब हिंदूज के लिए बहुत ज़्यादा प्योर एंड बायस होती है, यानी एक्चुअली वही लेकर आए हैं. एंड इट्स ब्यूटीफुल यार, इट्स फैबुलस एंड द कलर्स आर सो इंडियन, यू नो, लाइक ऑरेंज, ब्राइट अर्दी कलर्स, सो इट्स फैबुलस. सो या, ऑल द वेरी बेस्ट. सारी पेंटिंग्स बहुत खूबसूरत हैं यार, और सारी अलग हैं, किसी भी एक को दूसरे से कंपेयर नहीं किया जा सकता. अनफॉर्चुनेटली पेंटिंग सिर्फ एक ही आर्टिस्ट की एक ही पेंटिंग रखी गई है, बट आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू हैव मोर पेंटिंग्स एंड लुक एट देम, एंड रियली इट्स अ ट्रीट. थैंक यू. सो आई लाइक पेंटिंग्स जो कि कलरफुल होती हैं, एंड दे शुड मुझसे कनेक्ट होनी चाहिए, बिकॉज हर आर्टिस्ट अपनी एक विजन से पेंटिंग बनाता है, बट आई शुड बी एबल टू कनेक्ट टू दैट विजन. सो दैट्स व्हाट आई लाइक. एंड पर्सनली मेरे घर पे अगर आप पेंटिंग्स पूछेंगे तो मेरे नेफ्यू और नीस जो पेंटिंग्स बनाते हैं वो कुछ ऐसा घिस घिस के, आई थिंक वो मेरे लिए सबसे ज़्यादा अजीज है, बिकॉज दे आर फिल्ड विद लव एंड प्योरिटी. बहुत मज़ा आ रहा है यार, बिकॉज माई तो बहुत अलग है, जिसमें बहुत सारा टाइम मेकअप ज्वेलरी में लगता है, बहुत सारे घोड़े चलाने पड़ते हैं, बट इट्स वेरी इंटरेस्टिंग एंड इट गेट्स यू टू लर्न सो मच. बहुत कुछ सीखा है मैंने शो से, सो आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड. और आप सब भी देखते रहिए, बहुत सारा प्यार दीजिए. जी, मैंने आर्चरी सीखी है, जो कि अर्जुन की धनुर्धारी है वो, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो आई हैव लर्नड आर्चरी एंड धनुर्विद्या सीखी है, एंड देन हिंदी पे बहुत काम किया है, बिकॉज हिंदी जो है वो बहुत ही प्योर होनी चाहिए वहाँ पर, तो वी हैव ट्राई टू डू दैट. शूटिंग करते हुए जितना फॉलो कर सकते हैं, हाँ उतना कर रहे हैं, बट देर ऑल माई फ्रेंड्स इन द हाउस, सो आई रियली विश देम ऑल द वेरी बेस्ट. सो all of them, yaar, they're so special and important. And Devulina ke sath maine bahut kaam kiya hai, so as in I worked with her in Indonesia, so I would say that you know, may the best man or woman win. Thank you. So wish you guys a very very happy Diwali, have a prosperous Diwali, patake kam phode aur bahut sari mithaiyan aur khushiyan baante. Thank you. मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था दैट इतना बड़ा और इतना खूबसूरत होगा. मेरा इनफैक्ट पहला एक्सपीरियंस है किसी आर्ट गैलरी में. मैंने ऑक्शंस देखे हैं बट इस तरह पर्सनल लेवल पे मैंने कभी विजिट नहीं किया. एंड या आई माई सेल्फ पेंट एंड आई गिफ्टेड वन ऑफ द पेंटिंग टू यश पटनायक सर वीरा के दौरान, तो उनके पास अभी भी रखी हुई है वो पेंटिंग एंड ही फील्स वेरी हैप्पी अबाउट इट. और वो इसे डिस्प्ले भी करने वाले थे बट मैंने बोला नहीं नहीं मत करना, बिकॉज बहुत ही एमेच्योर है और यहाँ पे इतने फैंटास्टिक आर्टिस्ट है तो मेरी पेंटिंग सप्रेस हो जाएगी. तो आई एम लाइक वेरी हैप्पी टू सी सच फाइन आर्ट, इट्स ब्यूटिफुल. या आई मीन मुझे काफ़ी कलर्स के बारे में और ये सारे नॉलेज है, तो कुछ पेंटिंग्स को देख के समझ भी नहीं आ रहा है कि व्हाट कलर्स दे हैव यूज्ड. इतना टेक्सचर उसका फाइन है, तो माय फर्स्ट क्वेश्चन वाज कि हाउ डिड यू मेक इट सो एफर्टलेस एंड सो फाइन. एंड मैं कोशिश कर रही थी, बीइंग एन आर्टिस्ट ऑल्सो मैं कोशिश कर रही थी समझने की, फिर भी इतना डीपली नहीं समझ पा रही थी, बिकॉज दे आर हाईली प्रोफेशनल, यू नो. आई स्टिल टेक टाइम टू रीच देयर. It's very difficult because sari painting ek dusre se totally alag hai, you know, I can't make a choice. But I was really happy to see one of the Picasso paintings that we have here, the real Picasso painting. So it's my you know, I'm privileged and I'm lucky enough to see a Picasso painting in person. मैंने कभी कोई एक पर्टिकुलर टाइप की पेंटिंग को पसंद नहीं किया है. आई लाइक ऑल काइंड ऑफ आर्ट. मुझे एब्स्ट्रैक्ट पसंद, वो थोड़ा बोरिंग हो जाता है और यू नो रिस्ट्रिक्टेड हो जाता है. तो आई लाइक फाइन आर्ट, आई लाइक पोर्ट्रेट्स, लैंडस्केप्स, आई लाइक ऑल काइंड ऑफ आर्ट एंड विद डिफरेंट कलर्स. मुझे सिर्फ ऑयल पेंटिंग नहीं या सिर्फ एक्रेलिक नहीं, मुझे सारे कलर्स टेक्स्चर्स पसंद है. मेरी मॉम देखती, मैं तो शो कर रही हूँ, रोज़ शूट होती है तो थोड़ा मुश्किल होता है फॉलो करना, बट मैं जब घर पहुँचती हूँ तो चल रहा होता है तो मॉम देखती हैं तो मैं भी देखती हूँ. एंड स्पेशली बिकॉज आरती इज़ देयर इनसाइड, मैं आरती को देखकर बहुत हैप्पी फील करती हूँ, क्योंकि
मैंने उसके साथ बहुत ज़्यादा टाइम ऐसे पर्सनल स्पेस में स्पेंड नहीं किया है, तो आई फील गुड टू नो माई फ्रेंड मोर नाइसली एंड आई जस्ट वॉन्ट हर टू अंडरस्टैंड फ्यू थिंग्स टू यू नो बी स्ट्रॉन्ग एंड स्टैंड यू नो स्टैंड ऑन हर ओन एंड गो अहेड इन द शो. मॉम के फीडबैक अगर मैंने यहाँ बता दिया है ना तो मम्मी को झगड़ा और अननेसेसरीली डिसरिस्पेक्टफुल बिहेवियर कुछ अभी चल रहा है काफ़ी घर में, वो पसंद नहीं है. तो मॉम मुझे बोलती है कि ये इसके साथ ऐसे क्यों बात कर रहे हैं, वो उसके साथ ऐसे क्यों बात कर रहे हैं. तो मैं बोलती हूँ मम्मी वो तो गेम है, उनको ही पता है कि वो वहाँ पर वो क्या फील कर रहे हैं. बिकॉज 24 आवर्स यू कॉन्ट कीप दैट थिंग इन योर माइंड दैट द कैमराज आर वॉचिंग मी यू नो. तो एक ऐसा टाइम आता है व्हेन यू फॉरगेट एंड व्हेन यू आर यू नो यू जस्ट बर्स्ट आउट, तो वो मोमेंट कैप्चर हो जाता है एंड व्हेन इट कम्स आउट इट्स अ वेरी डिफरेंट थिंग टू वॉच. सो पॉसिबली मेरे हिसाब से वो मैं जस्टिफिकेशन देती हूँ मॉम को. आई एम रियली हैप्पी कि आप सबको शो काफ़ी अच्छा लग रहा है and I'm also enjoying thoroughly Raima ka character and my entire cast, my entire team is fabulous and I'm lucky enough to be a part of this beautiful show. बहुत लेट हो गया है वो, मैं अभी उसे पता नहीं है दैट आई एम हियर, वरना मैं उसे खुद ले आती यहाँ पर. मुझे पता ही नहीं था दैट शिविन आएगा, बट हाँ मैं वेट कर रही हूँ कि वो आए तो मुझे भी कंपनी मिल जाएगी बिकॉज एवरीबडी इज़ बिजी विद देयर पार्टनर्स. एक्चुअली वीरा के बाद अभी मैं आपसे एक चीज़ शेयर करूँगी, आप लोगों को शायद हंसी आ जाए. मैं और शिविन एक ही बिल्डिंग में रह रहे हैं अब, तो मैं उसे बिल्डिंग के नीचे कभी लिफ्ट के पास कभी गार्डन में कभी यहाँ वहाँ मिल ही जाती हूँ, तो हम लोग टाइम नहीं स्पेंड कर पाते बिकॉज वो अपना शो कर रहा है मैं अपना शो कर रही हूँ. बट कभी ऐसे मिलते हैं तो कभी ऐसे यू नो वॉक पर चले जाना या थोड़ा आधे घंटे बातें करना. तो अभी हम रिसेंटली मिले थे बिल्डिंग के नीचे, ऐसे जा रहा था और पलट के देखा अरे कौन लड़की है, बोला अच्छा ये है बीवी है. मैंने बोला आ जाए ना. फिर हम बात करने लग गए. शिविन तो हर शो में अच्छा लगता है, हर शो में प्यारा लगता है, ही इज सच अ चार्मिंग पर्सनैलिटी. तो मुझे पता है वो जिस भी शो में जाएगा ही विल बी ग्रेट, तो आई एम वेरी हैप्पी टू सी हिम प्रोग्रेसिंग इन लाइफ. थैंक यू सो मच. हाँ दिवाली की आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं एंड हैव अ सेफ एंड हैप्पी दिवाली. क्रैकर्स ज़्यादा मत क्रैक कीजिए एंड स्पेशली मैं एनिमल लवर हूँ तो मैं चाहती हूँ जो स्ट्रे डॉग्स होते हैं आप उनको बहुत तकलीफ़ होती है उन, और कुछ बच्चे होते हैं जो यू नो उसे क्या कहते हैं फुलझड़ी एंड ऑल, हाँ रॉकेट उसके दुम में लगाते हैं और ये सारी हरकतें आप प्लीज़ मत कीजिए एंड keep it you know subtle and nice. Just give me a second. This guy is not. You can say what you